क्या बिल्ली के काटने से रेबीज हो सकता है? और अगर आपकी बिल्ली भी बाइट करती है और नाखून भी मारती है तो यह वीडियो एंड तक जरूर देखें। सबसे पहले तो घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर आपकी बिल्ली को रेबीज की वैक्सीन लगी हुई है तो रेबीज के चांसेस ना के बराबर होते हैं। यहाँ तक कि अगर घर की बिल्ली वैक्सीनेटेड ना भी हो लेकिन घर में ही रहती हो तब भी ज्यादातर केसेस में कोई सीरियस समस्या नहीं होती। हल्के फुल्के जख्म के लिए आप सिर्फ एंटीसेप्टिक या बेटाडाइन लगा लें, वो काफी होता है। लेकिन अगर आपको किसी स्ट्रीट कैट ने काटा है तो बेहतर यही है कि आप टेटनस का इंजेक्शन लगवा लें। और अगर आप कैट शेल्टर चलाते हैं या रोजाना स्ट्रीट कैट्स के साथ ज्यादा इंटरेक्शन रखते हैं तो मेरी स्ट्रॉन्ग एडवाइस है कि आप अपनी रेबीज वैक्सीनेशन भी करवा लें। ऐसे केसेस बहुत ही कम होते हैं, बस शर्त ये है कि आप पैनिक ना करें और बेसिक केयर को इग्नोर ना करें। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में बताइए कि आपको कभी बिल्ली